यू सो मच प्रियंका. ओके सो ओवर टू सौम्या. यस गुड आफ्टरनून एवरीवन. टुडे आई वेलकम यू ऑल फॉर द पैनल डिस्कशन नंबर 3 of the National Conference on 10 Years of Right to Education, jointly organized by SarkariSchool.in and Legal Aid Society, NLUO. The theme for this session is Right to Education and its Learning Outcome, Mugging or Learning. To get an insight into this session, today we have a panel of 3 highly regarded educationists with us. Let me introduce you to them. Dr. Usha Khare, a National Awardee for Teachers 2017-18, Dr. Usha Khare is well known for establishing an e-library and working towards girls' enrollment. Her efforts were praised by the Prime Minister, and her initiatives for girls' education have been a major highlight in her career. I welcome you, ma'am. Mr. Umesh Kumar Shukla, the principal at the District Institute of Education and Training, Varanasi, Uttar Pradesh, Mr. Umesh Kumar Shukla is a renowned personality dedicated in shaping the future of education. He is also known to have trained more than 2,000 teachers as part of the self-development moral education training. I welcome you too, sir. Dr. Deepa Idnani. Thank you, sir. Dr. Deepa Idnani, an assistant professor in the Department of Education at Shyama Prasad Mukherjee College for Women, University of Delhi. Dr. Deepa Idnani is an eminent educationist who has been working towards the betterment of education remarkably. I welcome you too, ma'am. Thank you. So I would begin with the introduction and then we would be following the questions. Back when the access to education was made a fundamental right in our country, India became one of the 135 visionary countries to have made education a fundamental right for every child. Aaj, jab Right to Education Amendment Act apni 10th varshgaant manane ja raha hai, hamare desh mein aaj bhi kai staron par shiksha vibhag ke antargat kathinaiyon ka samna karna pad raha hai. Inme se ek hai seekhne ke asamarth parinam. Agar RTE Act ने कई उपलब्धियां हासिल की हैं, तो इसी एक्ट की असफलता अकामयाब शिक्षा स्तर में झलकती भी है. इन द लाइट ऑफ दिस जर्नी वी आर असेंबल्ड टुडे टू हाईलाइट द चैलेंजेस एंड अचीवमेंट्स ऑफ द आरटीई एक्ट इन रिलेशन टू द लर्निंग आउटकम्स. नाउ आई वुड प्रोसीड विद द क्वेश्चंस. माय फर्स्ट क्वेश्चन इज टू डॉक्टर उषा खरे मैम. गुड आफ्टरनून मैम. विद रिस्पेक्ट टू टुडेज डिस्कशन, how has this focus shifted from infrastructural development to learning outcomes in the past 10 years? Hame ye bhi janne mein bahut khushi hogi agar aap hamari audience ke sath apne experiences aur initiatives share kar sake. Namaskar, meri awaaz aa rahi hai aap logo ko? Yes ma'am. Okay, thank you. Is wonderful conference ke liye sabse pehle to main sare panelist ko badhai deti hu. आज मैं सुबह से जुड़ी हूँ, जब आपके योगेश प्रताप सिंह जी आपके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से लेकर लगातार इतने जोशी जी, अमित जी के बाद अभी जो गर्ल्स एजुकेशन पर आप लोगों ने प्रेजेंटेशन दिया, वर्षा जी ने और ये प्रज्ञा जी, आसिया मैडम ने दिया, तो मैं लगातार मतलब इतना अच्छा आप लोगों का कंटिन्यूटी में चल रहा है कि एक मिनट को उठने की भी इच्छा नहीं हो रही है. तो अगेन आप सबके लिए बहुत बहुत बधाई. इस पैंडेमिक सेशन में आपने जो कॉन्फ्रेंस आयोजित की, अब आपका प्रश्न ये है कि पिछले 10 सालों में आरटीई के तहत हमारे देश में क्या लाभ हुआ या किस तरीके से विकास हुआ. तो मैं सुबह से इसी टॉपिक पर बहुत देर से सुन रही हूँ और मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई इसमें सेगमेंट जो बचा है जिस पर हमारे पूर्व वक्ताओं ने अपनी बात रखी ना हो. बहुत सारा आरटी के जो एडवांटेज हैं, डिसएडवांटेज हैं, सभी पर अच्छा खासा डिस्कशन यहाँ हो गया है. पर मैं इतना जरूर कहना चाहूँगी कि वाकई एक वंडरफुल समय था वो, जब 2009 में आरटी आया और 1 अप्रैल 2010 से जब इम्प्लीमेंटेशन इसका हुआ, उसके बाद से सारा का सारा उन लोगों को लाभ मिलना शुरू हो गया जो शिक्षा से काफी दूर थे. एक अवेयरनेस बढ़ी, माता पिता को जानकारियां मिली, जो वंचित वर्ग था, फैसिलिटी जिनके पास नहीं थी, उन लोगों ने भी वो ख्वाब जो कभी देखते थे दूर से
बसों में बैठकर बड़ी बड़ी स्कूलों में जो बच्चे पढ़ा करते थे अंग्रेजी बोलते थे, उन बच्चों को देख देख कर जो वो लोग यूं कहें कि तरसती हुई निगाहें उनकी थी, उन सबको भी एक मौका मिला और अपने बच्चों को बढ़ाने का, आगे बढ़ाने का अवसर मिला। अपने मन में एक साहस पैदा हुआ कि यदि हमारे बच्चे के साथ कभी कुछ गलत होता है तो कोई है, कोई कानून है, कहीं कोई एक प्लेटफॉर्म है जहां हम अपनी बात रख पाएंगे। तो इस तरीके से यदि हम कहें कि एनवायरमेंट में जितने हमारे पेरेंट्स थे या जो वंचित वर्ग था, जैसा कि कहते हैं ना कि संविधान में कहा गया है कि सभी के विकास के लिए और सभी को आगे बढ़ने के लिए अवसर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो दिए हैं, तो निश्चित रूप से 2010 से उसमें काफी यूं कहे कि मतलब यानी लोगों को मौका अवसर प्राप्त हुआ। अब दूसरा प्रश्न आपका था कि मैं अपनी उस यात्रा के बारे में थोड़ा सा आपको बताऊं जिस पर मैंने कुछ चैलेंजेस को स्वीकार किया था। तो आप सारी पैनल के साथ मैं सभी को ये बताना चाहूंगी कि मेरी शिक्षकीय यात्रा टीचिंग एजुकेशन मेरी हुई है 1985 से। काफी लोग यंग जो बच्चे आज इस पैनल में काम कर रहे हैं बोल रहे हैं आधे तो पैदा भी नहीं हुए थे, तो मैं बधाई दूंगी कि इतने यंग बच्चे, इतने एनर्जेटिक बच्चे आज हमारी पैनल में बैठकर इस कार्यक्रम को सफल बना रहे हैं। तो 1985 से जब हम लोगों ने शिक्षकीय यात्रा अपनी प्रारंभ की थी तब भी वही चैलेंज थे, बहुत बड़े बड़े चैलेंज थे। संविधान के 45वें उसमें कहा गया था अनुच्छेद में कि शिक्षा का लोक व्यापीकरण हो, शिक्षा सबके लिए उपलब्ध होनी चाहिए। तो 1985 से काम करते करते जब मैं 20-22 साल की हुआ करती थी तब 5 गांव गोद लेकर हम लोग रातों में जाकर प्रौढ़ शिक्षा के कार्यक्रम चलाते थे और दिन में उन बच्चों को ढूंढ ढूंढ कर जो शाला त्यागी थे, शाला अप्रवेशी थे, ढूंढ कर लाते थे और उन बच्चों को पढ़ाते थे, उन बच्चों को शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ते थे। फिर धीरे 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 1986 में शिक्षा नीति लागू हुई, 94 में जाकर उसमें और अमेंडमेंट हुए, फिर हमारे यहाँ राजीव गांधी शिक्षा मिशन आया, उसमें भी मैंने 4 साल डेपुटेशन पर रह के काम किया। देन उसके बाद मैंने बीएड कॉलेज आईएससी पीजीबीटी में जाकर हेड ऑफ द डिपार्टमेंट साइकोलॉजी के रूप में अपनी सेवाएं दी। 14 साल तक लगातार बीएड एमएड ओपन यूनिवर्सिटी भोज, इंदिरा गांधी, इन सारे स्टूडेंट्स को मैंने पढ़ाने के बाद बहुत सारा एक्सपीरियंस कलेक्ट करने के बाद 2011 में जब मैं हायर सेकेंडरी स्कूल में प्लस 2 प्राचार्य के रूप में एक शहर के बीचों बीच बहुत ही कंजेस्टेड एरिया जहां अप्रोच बहुत टफ था और आसपास कैपिटल में होते हुए भी आसपास की जो कम्युनिटी थी उनका सिर्फ एक ही उद्देश्य हुआ करता था कि यदि शिक्षा, यदि सरकारी स्कूल है तो सरकारी स्कूल में ऐसी कौन सी फैसिलिटीज हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट हमको प्राप्त होंगी, इसके लिए पेरेंट्स को चिंता होती थी और इसी के लिए वो लोग एनरोलमेंट स्कूल में कराते थे। बाकी किसी को भी इस बात से लेना देना नहीं था कि राइट टू एजुकेशन, शिक्षा के अधिकार का कानून लागू हो चुका है, अब आपके पास इतनी सारी जानकारियां हैं और आप अपने बच्चों को बहुत अच्छे से आगे बढ़ा सकते हैं, पढ़ा सकते हैं। पर इन सबसे अनभिज्ञ ऐसे माता पिता, ऐसे परिवार, ऐसे बच्चे जो किसी कारण से अनभिज्ञ थे, ऐसा नहीं कि वो नहीं रहना चाहते थे, उन पर मैंने काम करना शुरू किया। 2011 में जब मैं प्रिंसिपल की भूमिका में गई तो वहां पर मेरे सामने बहुत बड़े बड़े चैलेंज थे, इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके मेरे विद्यालय में था, उसके बाद टीचर्स को लेकर, पेरेंट्स को लेकर, स्टूडेंट्स को लेकर, इवन अदर्स को देखें कि मैं इतने बड़े प्लेटफॉर्म से काम करती करती वहां पर गई थी तो मुझे लगता था कि अरे मैं इस स्कूल की तो कोई ब्रांड वैल्यू नहीं है, यहाँ पर बच्चियों बालिकाओं की सेफ्टी के लिए भी कोई अच्छे प्रावधान नहीं है। लोकल लेवल पर अगर देखा जाए तो प्राइवेट स्कूल, बहुत सारे प्राइवेट स्कूल थे और उनसे हमें कंपटीशन लेना है तो लोकल हमारा कोई कंपटीशन नहीं था। उसके बाद स्ट्रेंथ की अगर बात करें तो इतनी कम संख्या में हमारी स्कूल में बच्चियां थी कि 200-250 बच्चियां उस समय 2011 में थी, आज इस समय 1200-1300 बच्चियां मेरे स्कूल में पढ़ रही हैं। तो कक्षा 1 से लेकर कक्षा 12 तक की बच्चियों के डिफरेंट पैरामीटर पर, चूंकि मैं साइकोलॉजी पढ़ा कर आई थी तो मुझे अच्छे से मालूम था कि किस एज में किस बच्चे की क्या आवश्यकता होती है, नीड क्या होती है, उस एज में उस बच्चे की प्रॉब्लम क्या होती है, उस एज में उस बच्चे को किस तरह की एजुकेशन प्रोवाइड कराई जाए जिससे बच्चे की ग्रेस्पिंग
प्रॉपरली अचीवमेंट लेवल की तरफ डाइवर्ट हो जाए। तो मैंने कई तरह के एक साथ बहुत सारे काम शुरू किए, और मैं बताना चाहूंगी कि मेरे साथ लकीली जितने लोग भी जुड़ते गए, कहते हैं ना कि अगर आपके इरादे बहुत अच्छे हों तो फिर आपको साथी भी बहुत अच्छे मिल जाते हैं। तो मुझे भी इतने अच्छे अच्छे लोग मिलते गए कि मैंने अपने काम को जो गति देना शुरू की, आज दिनांक तक इवन कई संडे भी हम जाकर स्कूल में काम करते हैं, आज तक हमारी वो शिक्षकीय यात्रा में अचीवमेंट लेवल बच्चियों का, समाज का, कम्युनिटी का, पेरेंट्स का, और जो दूसरे दूसरे लोग हैं जो स्कूल को एक आइडियल रूप में देखकर आते हैं, देखने आते हैं, आकर कुछ एक्सपेरिमेंट करके यहाँ से काफी कुछ लेकर जाते हैं। तो इस तरह से हम लोगों का सारा काम अभी लगातार जारी है। मैं थोड़ा सा और, क्योंकि आपका समय डिले हो रहा है और लगातार आप लोग लेट होते जा रहे हैं, तो मैं बहुत अधिक समय नहीं लूंगी, पर इतना जरूर लूंगी कि जो हमारे सामने चुनौतियां होती हैं उसके लिए माइंड सेट करना पड़ता है। माइंड सेट करने के बाद हमारे अपने साथी लोग जो होते हैं आसपास, उनके साथ एक बहुत ही अच्छा साइकोलॉजिकल एक एनवायरमेंट क्रिएट करना पड़ता है। देन उसके बाद हमें उन सबकी सहयोग सेवाएं लेने के लिए हर एक्टिविटी में पहले खुद भी आगे आना होता है। तो कहने को तो मैं प्रिंसिपल हूँ एक बड़े स्कूल की, मगर प्रिंसिपल के रूप में मैंने कभी भी अपनी भूमिका को ऐसा आइसोलेटेड नहीं किया है। कई बार सारे स्टाफ के जाने के बाद कुछ सेगमेंट्स ऐसे होते थे जहां मुझे कुछ लोगों के साथ शाम को 7-7, 8-8 बजे तक काम करना पड़ा। कई बार ऐसा हुआ कि हमारे टीचर्स राजी नहीं है, कुछ कामों को लेकर मतभेद है, पर साइकोलॉजिकली उनको अदर फैसिलिटीज देकर डाइवर्ट करना पड़ा। फिर उसके बाद में हमारे जो कम्युनिटी के लोग थे, पेरेंट्स थे, उन पर तो बहुत ज्यादा काम करना पड़ा, क्योंकि सारा एरिया जो था वो अवेयरनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही पुअर था। तो पेरेंट्स को बुलाना, उनको उनसे 1-to-1 बात करना, उनकी काउंसलिंग करना, उनके साथ एक्टिविटीज करना, मैंने तो माँ बेटी सम्मेलन मतलब पर ईयर माँ बेटी सम्मेलन करके कई बच्चों को और मम्मी और माँ और बेटी का टीचर्स से कंपटीशन किया। तो हमारे शिक्षकों की प्रतिस्पर्धा होती थी पेरेंट्स से, पेरेंट्स की होती थी बच्चों से। इस तरीके से कई तरह के कुछ न्यू इनोवेशन, नवाचार, बहुत सारी चीजें एक साथ लॉन्च करने के बाद ये स्थिति बनी कि धीरे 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 सफलता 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 हम लोगों को प्राप्त होती गई। 2014 में जैसे ही डिजिटल एजुकेशन पर काम होना शुरू हुआ, तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि डिजिटल लिटरेसी प्रोग्राम को चलाने के लिए मैंने माइक्रोसॉफ्ट कंपनी से कॉन्टेक्ट किया। उन्होंने हमें काफी फैसिलिटेट किया। वो डिजिटल डिवाइसेस आने के बाद, बच्चियों को सिखाने के बाद, मैंने बच्चियों को फ्री किया कि आप अपनी अम्मी, आप अपनी जो चच्ची या जो फुप्पी जो हैं, या आसपास जो मदर्स के जितने भी लोग अगर इन डिवाइसेस से सीखना चाहें तो उनको आप बुला सकते हैं। तो मेरी लड़कियों ने डिजिटल लिटरेसी प्रोग्राम चलाने के बाद, सर्टिफिकेशन करने के बाद, फ्री ऑफ कास्ट कम्युनिटी के लोगों को फ्री में सिखाना शुरू किया। और आज ये स्थिति है कि करीब मतलब 300 से ज्यादा लड़कियां, 300-400 लड़कियां मेरी माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का सर्टिफिकेशन प्राप्त करके काफी लड़कियां जॉब प्राप्त कर चुकी हैं। इवन पेरेंट्स को भी, जिनको हमने फ्री ऑफ कास्ट सिखाया था, उनकी भी कई जगह नौकरियां लग चुकी हैं। इसी तरह से मैंने इंटरनेशनल साइट सेवर के साथ जुड़कर लगातार 3 साल तक हेल्थ एंड हाइजीन पर हमारी स्कूल के बच्चों के कोर ग्रुप बनाए। उन कोर ग्रुप ने एनवायरमेंट में जाके 25,000 से 30,000 लोगों पर ऐसा काम किया कि आज हमारे बच्चे एक मिनी डॉक्टर के रूप में स्थापित हैं, और लोग बड़ी श्रद्धा से, बड़े अच्छे से हमारे बच्चों से बात करते हैं, देखते हैं कि अरे ये लड़कियां तो आउट ऑफ स्कूल जाकर भी इतनी बढ़िया काउंसलिंग कर लेती हैं। इसी के साथ में हमने टीचर्स के लिए अजीम प्रेमजी फाउंडेशन के साथ जुड़कर भी बहुत सारे टीचर्स ट्रेनिंग के कई प्रोग्राम को लॉन्च करवाया, और हमारे स्कूल में हमने TLC बनवाया। उसकी मदद से आज हमारे टीचर्स को जितना भी न्यू टेक्नोलॉजी से रिलेटेड पावर पॉइंट बनाकर या अपने प्रोजेक्टर से पढ़ाने की जो बातें होती हैं, सारे के सारे टीचर ने अपडेट किया। इंग्लिश मीडियम
एक बड़ी नामांकन बढ़ाने के लिए, एनरोलमेंट के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि आज का युग ऐसा है कि हर पेरेंट्स चाहते हैं कि हम अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम में पढ़ाएं। तो मैंने अपने स्कूल में हिंदी मीडियम स्कूल था, इसमें हमने इंग्लिश मीडियम शुरू किया। इतना बड़ा चैलेंज लिया कि हिंदी मीडियम के सारे टीचर्स ने सेल्फ डेवलप होकर अपने आप को कन्वर्ट करके इंग्लिश मीडियम में बच्चों को पढ़ाना शुरू किया। और आज ये स्थिति है कि करीब 570 बच्चे मेरे पास इंग्लिश मीडियम में हैं। और इंग्लिश मीडियम में ही हमारे बच्चे, मतलब ये नहीं कह सकते कि बहुत अच्छे ग्रोथ हो रहे हैं, हिंदी मीडियम के बच्चे भी बहुत अच्छा रिजल्ट दे रहे हैं, पर इंग्लिश मीडियम के बच्चे 90 से 95% लाकर हमारे स्कूल के बोर्ड की कक्षाओं का रिजल्ट दे रहे हैं। तो यदि ये कहें कि आदमी वो नहीं जिन्हें हालात बदल देते हैं, आदमी वो नहीं जिन्हें हालात बदल देते हैं, आदमी वो है जो हालात बदल देता है। तो ये बात मैं अपने लिए नहीं, मैं अपने स्टाफ के लिए कह रही हूँ कि हम सब ने मिलकर जो एक बालिकाओं की शिक्षा के लिए मुहिम और ज्ञान की गंगा बहाने के लिए जो एक मतलब आंदोलन के रूप में अपने कामों को शुरू किया था, उसके बहुत अच्छे परिणाम हम लोगों को मिले। हमारे स्कूल को कई बार बड़े पुरस्कारों से नवाजा गया, इवन राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए भी मेरा चयन हुआ। और पुरस्कार एक ऐसा माध्यम बना कि हम लोगों को मतलब उस दिन से नींद ही नहीं आती, जिस दिन से मेरे स्कूल में ये पुरस्कार टाइप की चीजें आना, रिवार्ड मिलना शुरू हुए, उस दिन से हमारे बच्चे, स्कूल के सारे बच्चे इतने हाईली एनर्जेटिक हैं। और अभी अभी रिसेंटली हमने एक्स्ट्रा चाइल्डहुड के साथ एक MOU साइन किया है और उसमें 21 एक्टिविटीज को न्यू एजुकेशन पॉलिसी पर बाल चेतना केंद्र के रूप में विकसित करने का एक जो संकल्प लिया है। शीघ्र ही हमारा भी एक रेडियो स्टेशन अभी शुरू होने वाला है, जैसा अभी हमने मैडम को, वर्षा मैडम को बहुत देर सुना स्कूल को लेकर, रेडियो को लेकर, तो हमारा स्कूल भी अपना एक रेडियो स्टेशन बनाने जा रहा है। और हर हर सारे सेगमेंट पर, ऐसा कोई सेगमेंट नहीं है जिस पर हमने काम ना किया हो, हमारे टीचर्स ने, हमारे बच्चों ने काम ना किया हो। और मैं तो इस पूरी पैनल को इनवाइट करूंगी, इतना बढ़िया sarkariskool.com और इतना लीगल एड सोसाइटी कटक उड़ीसा से मेरे बच्चे ने भी लॉ किया है और वो बहुत मिस कर रहा है अपने कॉलेज को, पर हो सकता है आज शायद उसको अच्छा लग रहा हो, आप सबके साथ जुड़ देख पा रहा होगा वो। तो मैं सभी के लिए बताना चाहूंगी कि कभी अगर मध्य प्रदेश आने का प्रोग्राम बनता है तो आप लोग जहांगीराबाद मोस्ट कंजेस्टेड एरिया के उस स्कूल में जरूर आइएगा जहां हमारे बच्चे हाईली एनर्जेटिक होके काम कर रहे हैं। और ये शायद आरटीई के आने के बाद, आरटीई की अवेयरनेस बढ़ने के बाद, आरटीई में इतना सारा पावर देखने के बाद शिक्षकों का, बच्चों का, पेरेंट्स का, सभी का मन उत्साहित हुआ है, तो लोगों ने अपने कामों को अंजाम देना शुरू किया है। अब देखिए कमियां कहाँ नहीं होती हैं, थोड़ी बड़ी जब भी कोई बड़ा ड्राफ्ट होता है, बड़ी कोई नीति बनती है, तो बात सारी की सारी वही आ जाती है कि इम्प्लीमेंटेशन करने वाले कौन है। इम्प्लीमेंटेशन करने वाले लोगों के कंधों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है कि हर ड्राफ्ट को, हर अच्छे उद्देश्य को वो उस गति से आगे बढ़ाएं जिसमें समाज का उत्थान हो, समाज को लाभ हो, प्रोग्रेस हो। पर यदि हमारे इम्प्लीमेंटेशन में कहीं हमारे बीच में लोगों की कमियां या एनर्जी का लेवल कहीं कम रह जाएगा तो निश्चित रूप से आरटीई के अभी 10 साल हमारे सफलतापूर्वक निकले हैं, पर इट मे बी कि आगे हमें मतलब और गति मिले और अधिक सफलता प्राप्त हो। न्यू एजुकेशन पॉलिसी आने के बाद आईटी की द्वारा हम और बच्चों को लाभ पहुंचा सकते हैं। वो सारे बच्चे जिन्होंने इस दुनिया में आने के बाद हवा पानी से लेकर हर चीज पर उनका राइट बनता है, तो शिक्षा के अधिकार से यदि वो कहीं वंचित हो रहे हैं तो हम ढूंढ ढूंढ के उन सारे बच्चों को आगे ले जा सकते हैं। क्योंकि सरकारी स्कूलों में, आप सबको पता होगा कि हिंदुस्तान के सारे सरकारी स्कूलों में करीब करीब वही सारे बच्चे आते हैं जो निश्चित रूप से बहुत ही अधिक जरूरतमंद होते हैं। तो इस पूरी पैनल के साथ मैं और भी आगे डिस्कशन करूंगी, अभी इतना ही, आगे की पैनल का स्वागत है। थैंक यू सो मच मैम, हमें बहुत अच्छा लगा सुनने में आपके थॉट्स और आपके ओपिनियंस। अब मेरा क्वेश्चन है मिस्टर उमेश कुमार शुक्ला जी से। गुड आफ्टरनून सर, आपके योगदान और अथक प्रयासों के कारण देश को एक नया स्तर, नया सवेरा मिला है। आपके हिसाब से प्री आरटीई और पोस्ट आरटीई एरा में क्या अंतर है, कृपया हमारी ऑडियंस का मार्गदर्शन करें। धन्यवाद।
आपके इस सेमिनार के माध्यम से हमें एक बहुत बड़े समुदाय के समक्ष अपनी बात को, अपने विचारों को रखने का अवसर मिल रहा है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 जब आया तो वह कई क्रांतिकारी परिवर्तन शिक्षा के सिस्टम में इसके द्वारा लाने का सैद्धांतिक निर्णय लिया गया। शिक्षाविदों के द्वारा जो भी निर्णय लिए गए निश्चित रूप से वो उचित थे, तर्कसंगत थे, लेकिन शिक्षा विभाग में जो जिन शिक्षकों के द्वारा उन नीतियों का क्रियान्वयन होना था वो इन नीतियों के अनुरूप उचित अनुभव साथ में नहीं सजोए हुए थे। मैं कुछ बिंदुओं पे आप लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा जिनके चलते इस आरटी एक्ट 2009 का प्रभाव जितना पड़ना चाहिए था हमारे बच्चों के सीखने के ऊपर वो समुचित रूप से नहीं पड़ सका। हमने निर्णय तो ले लिया कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों को, प्रत्येक बच्चे को हम पढ़ना सुनिश्चित कराएंगे, कक्षा 1 से लेकर कक्षा 8 तक उनको शिक्षा उपलब्ध कराएंगे, उनको 1 किलोमीटर के रेंज में हम विद्यालय का एक्सेस देंगे, लेकिन उसी के साथ हमने प्रतिबंध लगा दिया कि पेरेंट पीपुल टीचर रेशियो जो होगा वो 30:1 के अनुपात में होगा। जब हम 1 किलोमीटर रेंज में विद्यालय रखते हैं और पीपुल टीचर रेशियो 30:1 के अनुपात में रखते हैं, यदि किसी विद्यालय में हमारे पास 50 हैं या 30 बच्चे हैं तो 30 पे हमें एक शिक्षक मिलता है और एक शिक्षक से उम्मीद की जाए कि वो कक्षा 1 से लेकर 5 तक के सारे छात्रों को सारे विषय वो तर्कसंगत ढंग से उनके साथ सही ढंग से हर विषय को सिखाते हुए उत्तीर्ण कर सकेगा, उनको दक्षताएं विकसित कर सकेगा, ये निश्चित रूप से बहुत ही कठिन कार्य है। इसी समस्या को दूर करने के लिए आज राष्ट्रीय शिक्षा नीति में हम क्लस्टर ग्रुप बनाने की बात सोच रहे हैं, क्योंकि वहां ये महसूस किया गया कि जब हम छात्र संख्या कम होती है तो शिक्षा एक हो जाता है, 2 हो जाता है और वो हर विषय का विशेषज्ञ नहीं होता, हर विषय को पढ़ाने में सिखाने में उसकी इतनी दक्षता नहीं होती और उस स्थिति में उसके लिए संभव नहीं होता कि वो सारे विषयों को एक साथ कक्षा 1 से लेकर 5 तक या 6 से लेकर 8 तक वो सभी विषयों को पढ़ाते हुए बच्चों को उचित अधिगम प्रदान कर सके। यह एक समस्या आई हमारे शिक्षकों के सामने। दूसरी निर्णय इस आरटी एक्ट के तहत था कि जो छात्र किसी भी कारण से ड्रॉप आउट हो गए हैं, विद्यालय से बाहर हो गए हैं, उनको उनकी उम्र के अनुसार कक्षा में प्रवेश दिलाया जाएगा। निर्णय सही है, लेकिन शिक्षक हमारे ये नहीं समझ पाए कि जिन छात्रों को हम 1 साल में उस कक्षा की दक्षता नहीं दे पाते, जिन छात्रों को हम 3-4 साल प्रयास करके कक्षा 4 की दक्षता नहीं दे पाए, यदि कक्षा 4 में हम सीधे किसी बच्चे का उम्र के आधार पर प्रवेश दिलाते हैं तो उसको हम कैसे कक्षा के स्तर के अनुरूप दक्षता विकसित कर पाएंगे। 6 महीने के लिए विशेष प्रयास करके विशेष उनकी कक्षाएं चलाई गई और उसके बाद कक्षा में प्रवेश तो दिला दिया गया, लेकिन अब शिक्षक के सामने वह जो समस्या थी कि कक्षा 4 या 5 या 6, 7, 8 में ऐसे बच्चे थे जो निचली हर कक्षा के कुछ स्तर के अनुरूप में छात्र होते थे। उन यदि कक्षा 6 में कोई कक्षा 2 या 3 के स्तर का छात्र है तो उस बच्चे को 6 के स्तर का ज्ञान देना, सिखाना उसके लिए एक बहुत कठिन काम है और यदि उसको वह केंद्रित होता है तो अन्य जो 6 के बच्चे हैं उनके साथ अन्याय होता है, उसको पर्याप्त समय नहीं दे पाता है। हम इस समस्या के समाधान के लिए आज राष्ट्रीय शिक्षा नीति में पीयर ट्यूटरिंग का सजेशन दिया गया और बुनियादी शिक्षण को प्राथमिकता देखते हुए उस पे हम राष्ट्रीय शिक्षा नीति फोकस होने की बात करती है। 10 साल बाद हम इन समस्याओं को समझ पाए हैं कि जिन चुनौतियों का हमारे शिक्षकों को सामना करना पड़ा उसका समाधान क्या है। निश्चित रूप से इन कारणों से हमारे शिक्षकों को, छात्रों को
उनके कक्षा के स्तर के अनुरूप विभिन्न विषयवार दक्षताएं विकसित करने में समस्याएं आई। आरटी एक्ट एक तरफ नो डिटेंशन पॉलिसी की बात करता है, नो डिटेंशन अर्थात कक्षा में किसी छात्र को फेल ना किया जाना सैद्धांतिक रूप से तो सही है, लेकिन बच्चे के अंदर वह उस कक्षा के स्तर के अनुरूप दक्षता विकसित किए बिना अगली कक्षा में उसको पहुंचा देना और फिर अगली कक्षा के स्तर के अनुरूप उसको पढ़ाया जाना और उस कक्षा में जहां विभिन्न स्तरों के बच्चे हैं उनको कैसे पढ़ाया हुआ शिक्षक उसकी समस्याओं को का निदान किए बिना उससे अपेक्षा यदि की जाए कि वो हर छात्र के स्तर का वो समुचित विकास कर सके, इसकी उसके पास दक्षता नहीं विकसित की गई, उसकी समस्याओं का समाधान नहीं किया गया। आज ये महसूस किया गया, उस पर ध्यान दिया गया, तो आज हम रिमेडियल टीचिंग की स्पेशल कक्षाएं प्रतिदिन चलाने का निर्णय लिए हैं। उत्तर प्रदेश में अभी निर्णय लिया गया है कि जैसे ही हमारे विद्यालय खुलेंगे उनमें शुरुआती 2 घंटे में प्रत्येक कक्षा में छात्रों के स्तर के अनुरूप कक्षाएं चलाई जाएंगी, उसके बाद शेष वादनों में उस कक्षा के अनुरूप चलाई जाएंगी कक्षाएं। तो निश्चित रूप से यदि हम कक्षा विभिन्न उच्च कक्षाओं में बिना कक्षा के स्तर के अनुरूप यदि अधिगम प्राप्त किए बच्चों को यदि हम प्रोन्नत करते हैं वो अगली कक्षा में पहुंचाते हैं तो हम उनके लिए एक समस्या उत्पन्न करते हैं कि जब उस कक्षा के स्तर के अनुरूप शिक्षण किया जा रहा होगा तो बच्चे समझ नहीं पा रहे होंगे, और जब बच्चे किसी कक्षा में बिना समझे हुए यदि कुछ दिन वो बैठे रहेंगे कुछ घंटे बैठे रहेंगे और उनकी स्तर यदि कक्षा में कुछ समझ में नहीं आएगा तो वो ड्रॉप आउट होने के लिए विवश होंगे। ड्रॉप आउट होने के कारण बच्चों की पारिवारिक समस्या तो निश्चित रूप से है, कुछ बच्चों के साथ है ये, लेकिन जो बहुतायत बड़ी कक्षाओं में ड्रॉप आउट होता है उसके पीछे कारण बच्चों की ये होती है कि उस कक्षा में जिस कक्षा में उस बच्चे को पढ़ाया जा रहा है कक्षा के स्तर के अनुरूप उस स्तर उसको उस कक्षा के स्तर का ज्ञान जब पढ़ाया जाता है तो उसके समझ में नहीं आता है, क्योंकि वह उस कक्षा के अनुरूप उचित स्तर प्राप्त करते हुए उस कक्षा में नहीं पहुंचा है। अब जरूरत है कि हम बच्चे प्रत्येक छात्र के व्यक्तिगत समस्याओं का समाधान करते हुए उनको उनकी दक्षता में उचित विकास करते हुए हम उस बच्चे को कक्षा के स्तर के अनुरूप ले जाएं। इस आरटी एक्ट में सतत व्यापक मूल्यांकन की बात की गई। सतत मूल्यांकन निश्चित रूप से कक्षा शिक्षण के दौरान एक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का सामान्य भाग है, जिस भाग को प्रायः शिक्षक चूंकि जब छात्र था तो उसके साथ वो अपनाया नहीं गया था तो उससे वह उसका अनुभव से नहीं था। शिक्षक सामान्य रूप से मानता यही है कि जब परीक्षा हम लें टेस्ट लें वही मूल्यांकन है, क्योंकि जब वो पढ़ रहा था तो उसका उस रूप में मूल्यांकन शायद कम हुआ था। विशेष प्रशिक्षणों के द्वारा उसे सजग किया गया कि नहीं, हम शिक्षण के दौरान ही हम जो भी पढ़ा रहे हैं और हम सुनिश्चित करें कि हमारे छात्र सीख रहे हैं कि नहीं सीख रहे हैं उसको ध्यान देते हुए हम आगे बढ़ें, और जब तक हमारे कक्षा का हर छात्र कुछ न सीख जाए तब तक हम अगले बिंदुओं पर चर्चा न करें। लेकिन उस शिक्षक के पास यह भी समस्या थी और आज भी है कि हर कक्षा में कुछ ऐसे छात्र हैं जिनको उस कक्षा पर पढ़ाए जाए प्रकरण को समझा पाना उस शिक्षक के बस का नहीं होता, क्योंकि वह छात्र उस कक्षा के स्तर के अनुरूप नहीं होता। अब उस छात्र को प्रायः शिक्षक इग्नोर कर देता है बजाय यह ध्यान दिए देने के कि उस छात्र को जो कि कक्षा के स्तर के अनुरूप नहीं है उसको भी वह कुछ नया सीखने का सुख दे सके। हर शिक्षक इतना जागरूक और इतनी चैतन्यता के साथ नहीं, इतनी संवेदनशीलता के साथ नहीं शिक्षण कर रहा होता है। कुछ शिक्षक हमारे जरूर हैं कि हर छात्र पे पर समुचित ध्यान देते हैं, लेकिन प्रत्येक शिक्षक इतना संवेदनशीलता के साथ हर छात्र पे ध्यान नहीं दे पाता, और जब कोई छात्र कक्षा कक्ष में बैठा हुआ उसको कक्षा के स्तर के अनुरूप तो पढ़ाया जा रहा होता है लेकिन वो उसकी समझ से परे होता है क्योंकि वह छात्र खुद कक्षा के स्तर के अनुरूप नहीं है, तो अब विवश होकर के धीरे धीरे जब कुछ दिनों समझ में नहीं आएगा तो विद्यालय छोड़ने के लिए बाध्य हो जाता है। फिर हम उसको विशेष कक्षाओं में प्रशिक्षण देकर के प्रवेश लाते हैं लेकिन इसके बावजूद भी उसकी समझ से परे होता है, इसलिए वह शिक्षा में उसकी रुचि विकसित नहीं हो पाती है। निश्चित रूप से ऐसे छात्रों को
निरंतर ध्यान देते हुए उनकी अधिगम में विकास करने के लिए जो नई रणनीति बनाई गई है उत्तर प्रदेश में कि प्रत्येक दिन प्रत्येक कक्षा में शुरू के 2 आवरों में छात्रों के स्तर के अनुरूप ध्यान देते हुए उन्हें शिक्षा प्रदान की जाएगी और उन्हें अपग्रेड करने का प्रयास किया जाएगा। यह एक बड़ा कदम है जो कि अब जाकर के निर्णय लिया जा सका है उत्तर प्रदेश में। और निश्चित रूप से जब राष्ट्रीय शिक्षा नीति जब बुनियादी शिक्षा की दक्षता की बात करती है और यह कहती है कि 2025 तक हम पहले यह सुनिश्चित करेंगे कि प्रत्येक छात्र कम से कम भाषा गणित की समझ कक्षा तीन तक हर बच्चा के अंदर भाषा गणित की समुचित समझ विकसित हो जाए, तो निश्चित रूप से हम 10 सालों बाद इस समस्या को पहचान सके हैं कि बच्चों को कुछ बुनियादी समझ विकसित किए बिना, बुनियादी शिक्षा दिए बिना या कक्षा के स्तर के अनुरूप शिक्षा दिए बिना यदि हम अगली कक्षा में हम ले जाते हैं तो उस बच्चे के लिए एक हम शिक्षा को बहुत ही बोझिल बनाते हैं और बच्चे को समझने योग्य नहीं रह जाता है। यह आरटी एक्ट बाल केंद्रित शिक्षा की बात करती है। बाल केंद्रित शिक्षा निश्चित रूप से की जानी चाहिए लेकिन हमारे 80% शिक्षक स्वयं बाल केंद्रित शिक्षा के द्वारा शिक्षा प्राप्त नहीं किए। आज भी ट्रेडिशनली मेथड के माध्यम से बड़ी कक्षाओं में या तो प्रश्न उत्तर लिखा दिए जाते हैं या ऑनलाइन मोड से हम पढ़ लेते हैं, नोट कर लेते हैं। हमारे विद्यालयों में जब हम स्वयं पढ़ रहे थे तो हमें चूंकि बाल केंद्रित शिक्षा के तहत हमें शिक्षण नहीं प्रदान किया गया, हमें केवल पाठों को पढ़ाया गया और पाठ में पढ़े हुए प्रश्नों का उत्तर देने के लिए बाध्य किया गया। एक सुनिश्चित प्रश्न थे जिनका उत्तर लिखवाया गया और आज भी अभी पारंपरिक परीक्षा पद्धति में विद्या जो हमारे पाठ्य पुस्तक में प्रश्न होते हैं उन्हीं के उत्तर पूछे जाते रहे हैं। तो बच्चे के लिए आसान होता है कि उन प्रश्नों का शिक्षक के लिए आसान होता है कि उन प्रश्नों का उत्तर लिखवा दे और छात्र के लिए आसान होता है कि उन प्रश्नों का उत्तर याद कर ले। पहली बार जब 2017 में नेशनल अचीवमेंट सर्वे हुआ तो उस नेशनल अचीवमेंट सर्वे में भारत के प्रत्येक प्रदेश के बच्चों का के कक्षा 3, 5 एवं 8 के बच्चों का भाषा गणित सामाजिक विषय पर्यावरणीय अध्ययन विज्ञान इन विषयों में उनके अधिगम क्षमता का आकलन करने के लिए एक ही पेपर बनाया गया। वह पेपर किसी भी प्रदेश के पाठ्य पुस्तक आधारित नहीं था, वह बच्चों की समझ का आकलन करने के लिए निर्धारित हुआ था। उन प्रश्न पत्रों से जब विभिन्न प्रदेशों के शिक्षक रूबरू हुए तब उनके समझ में आया कि हमारे पाठ्य पुस्तक के प्रश्न महत्वपूर्ण नहीं हैं, बल्कि उस पाठ्य पुस्तक में जो अवधारणाएं समझाई गई हैं, उन अवधारणाओं की समझ बच्चों के अंदर कितनी विकसित हुई है, उस समझ को हमें आकलन करने की जरूरत है। और यह जब समझ आई, खासकर नेशनल अचीवमेंट सर्वे जो 2017 में आयोजित हुआ उसके बाद, तो उत्तर प्रदेश में पहली बार प्रत्येक कक्षा के प्रत्येक विषय के लिए दक्षताओं की सूची के लिए को लिखे चिन्हित करते हुए उन दक्षताओं को कैसे विकसित किया जाएगा उसके लिए सीखने के प्रतिफल नाम से लगभग 250-250 पृष्ठों की पुस्तक विकसित की गई, जिसमें प्रत्येक कक्षा के प्रत्येक विषय की दक्षताओं को चिन्हित किया गया, उन दक्षताओं को कैसे विकसित किया जाएगा इसके सुझाव दिए गए। और पहली बार हम बच्चों को सिखाने के लिए अब हमारा लक्ष्य बदल गया था। हम पाठ्य पुस्तक के प्रश्नों पर केंद्रित नहीं थे बल्कि पाठ्य पुस्तक के जो पाठ थे उनमें जो निहित दक्षताएं थी जो उनके बच्चों को सिखाने के उद्देश्य थे उन पर हम फोकस्ड हुए, उन पर हम केंद्रित हुए और उनके लिए हम अब केवल पाठ्य पुस्तक में दिए हुए प्रश्नों के आधार पर बच्चों को न सिखा करके नए प्रश्न बनाते हुए बच्चों की समझ का आकलन करना शुरू किए। बच्चों का जब समझ आकलन शुरू करना शुरू किए इसी दौरान जब भारत में इंटरनेट की फैसिलिटी बढ़ी तो कुछ शिक्षक जो कि हम अपने विद्यालयों में कुछ बेहतर ढंग से पढ़ा रहे थे वह बाल केंद्रित शिक्षण वास्तव में कर रहे थे, उन्होंने अपने उस शिक्षण विधा को दूसरे शिक्षकों के साथ साझा किया। अब हमारे शिक्षकों को देखने का अवसर मिल सका कि बाल केंद्रित शिक्षण होता क्या है,
सिद्धांत के रूप में हम चाहे जितना पढ़ा दे कि बाल केंद्रित शिक्षण ऐसे करना चाहिए, जब तक उसका हमें अनुभव नहीं होता तब तक केवल सिद्धांतिक रूप से हम कहते रहे शिक्षक बाल केंद्रित शिक्षण नहीं करता रहा, बल्कि पाठ्य पुस्तक आधारित केवल वो शिक्षण करता रहा। अब पिछले 2-3 सालों में और खासकर इस लॉकडाउन के पीरियड में और ज्यादा, और इस ऑनलाइन शिक्षण पद्धति में विभिन्न सोशल मीडिया के माध्यम से शिक्षक दूसरे शिक्षकों के बेहतरीन शिक्षण पद्धतियों से रूबरू हुआ है। शिक्षक अपने बेहतरीन शिक्षण पद्धतियों को दूसरों के साथ साझा कर पा रहा है और शिक्षक दूसरे शिक्षकों के बेहतरीन शिक्षा पद्धतियों को देख करके उनको अपनाने के लिए प्रेरित हो पा रहा है, क्योंकि इससे पूर्व उसके पास यह अनुभव नहीं था। वह ट्रेडिशनल मेथड से ही हम चाहे जितनी शिक्षण विधाओं को पढ़ा दें, इवन यहां तक ये देखने को मिलता था कि जो हमारे शिक्षक शिक्षण संस्थान हैं वह भी शिक्षण विधाओं को परंपरागत विधाओं से ही पढ़ाते थे, उन शिक्षण विधाओं के तहत उन शिक्षण विधियों को नहीं पढ़ाते थे। तो शिक्षक को वह अनुभव ही नहीं था कि उन विधियों को कैसे कक्षा कक्ष में उसको लागू किया जाए। शिक्षण विधियों का समुचित रूप से लागू किया जाना प्रारंभिक कक्षाओं में ज्यादा महत्वपूर्ण है। उच्च कक्षाओं में हम उचित शिक्षण विधान न भी अपनाएं तो छात्र अपने प्रयास से अपनी समझ से जो वहां पहुंचे होते हैं वो सीख समझ लेते हैं, लेकिन प्रारंभिक कक्षाओं में हमें जो पढ़ाने वाले शिक्षक हैं उनको विषय वस्तु का तो उचित ज्ञान होना ही चाहिए। उन सही शिक्षण विधियों को अपनाने का उनको अनुभव भी चाहिए, और यदि अनुभव नहीं है तो उनको कहीं ना कहीं नकल करने के लिए एक उदाहरण चाहिए, जो कि आज की तारीख में दीक्षा ऐप के माध्यम से मानव संसाधन विकास मंत्रालय NCERT उपलब्ध करा रहा है। उत्तर प्रदेश में प्रेरणा ऐप के माध्यम से और मिशन प्रेरणा के तहत विभिन्न शिक्षण विधियों का अनुभव शिक्षकों को कराया जा रहा है। जी सर, प्रभाव से आज शिक्षक अब धीरे धीरे बाल केंद्रित शिक्षण करने में सक्षम होता जा रहा है, कुशल होता जा रहा है, और छात्रों को धीरे धीरे अपनी तरफ वो आकर्षित कर रहा है। छात्र अब शिक्षा में जब ऑनलाइन मोड में भी जिन छात्रों तक शिक्षक पहुंच बना सके हैं, अब वे छात्र हमारे शिक्षण विधियों से आनंदित होने लगे हैं, और शिक्षक को भी अब पढ़ाने में आनंद आ रहा है, छात्रों को भी पढ़ने में आनंद आ रहा है। अब निश्चित रूप से इसमें नेशनल अचीवमेंट सर्वे 2017 का बहुत बड़ा योगदान है, जिसने पहली बार शिक्षकों को यह समझने को प्रेरित किया कि हमें बच्चों के सीखने का मूल्यांकन करना है, न कि पाठ्य पुस्तक के प्रश्नों का मूल्यांकन करना है। निश्चित रूप से हम अब इस पड़ाव पे पहुंच चुके हैं कि हम बच्चों के सीखने का मूल्यांकन कर सकें। सिखाने के लिए हम सीख रहे हैं, उनको आनंददायक शिक्षण देने के लिए हम अब धीरे धीरे सक्षम हो रहे हैं, और हमारे शिक्षक एक दूसरे से अपने अनुभव को साझा करते हुए अपनी कुशलता को बढ़ा रहे हैं, और छात्रों के लिए एक आनंददायक शिक्षण प्रदान करने का वातावरण बहुत ही तेजी से सृजित हो रहा है। जहां तक इंफ्रास्ट्रक्चर की जो समस्याएं थी, अब उत्तर प्रदेश में कायाकल्प योजना के तहत हमारे अधिकांश विद्यालय छात्रों के लिए आवश्यक मूलभूत सुविधाओं से सुसज्जित हो चुके हैं, और बहुत कम विद्यालय ही ऐसे हैं जहां कुछ मूलभूत सुविधाओं में कमी है। अधिकांश विद्यालय हमारे अब इस रूप में तैयार हैं कि लॉकडाउन के बाद जब विद्यालय खुलेंगे तो हमारे छात्रों को जो इंफ्रास्ट्रक्चर सुविधाएं भी मिलेंगी, और हमारे शिक्षक अब प्रेरणा ऐप के माध्यम से, दीक्षा ऐप के माध्यम से उनके पास अब इतने रिसोर्सेज उपलब्ध हैं कि उनसे वो सीखते हुए हमारे छात्रों को बेहतर शिक्षा प्रदान कर सकेंगे। निश्चित रूप से अब RTE एक्ट के जो रणनीति थी, जो संकल्प था, आज हम उसको पूरा करने की पड़ाव पे पहुंच चुके हैं। धन्यवाद। थैंक यू सो मच सर। हमें बहुत अच्छा लगा कि आपने हमसे खूब ही महत्वपूर्ण बातें शेयर करी। मेरा आखिरी और तीसरा सवाल डॉक्टर दीपा इदनानी से है। सो मैम, माय थर्ड क्वेश्चन इज, एन इम्पॉर्टेंट ग्लोबल प्लेयर इन द इंटरनेशनल रिलेशंस
India has an equal role to play in the field of education. With reference to this, I request you to highlight the improvement of learning outcomes in the global scenario. Where does India stand among them all? Okay, thank you so much. It's been really wonderful. I think I want to thank the organizers, the National Law University, Odisha, the Legal Law Society, Abhishek Ji and his organization, sarkariskool.com. I think it's been a wonderful conference. I've attended a few sessions since morning, and I think it's been great listening to so many people, and it's been really inspiring because there are so many things which are happening in small places that we really hardly know. And listening to Usha ma'am, Umesh sir, I think it's been really wonderful coming in a session, listening to both of them and joining back. I think it's really inspiring. I think the session which talks about whether we go mugging or learning, I think we have a lot to learn from the world over. I think when we look at global perspectives, I think India has done extremely well. Although, yes, the RTE has been a platform where, you know, we have been able to do much better. It's been a level playing field for a lot of people in our country who were not able to get education. It's been done wonderful work for especially disadvantaged community, the EWS category, and they have been brought to a stage where, you know, they are at a level playing field and they can go higher and higher. They can aspire at least to achieve a lot of things which were not reachable to them. So if we look at what the session is basically talking about, the learning skills, you know, how much, you know, we can actually do mugging or you can do learning. I think I will go with a lot of things in our country. You know, when we go to teaching, are a lot of mugging. We focus a lot on mugging, like we tell them to learn tables, we tell them to learn the chemical equations, the periodic table. So I think there are things which students do learn through mugging. But I think when we go with learning, you know, that is at least lifelong. If I see my studies at UK or I've traveled so much abroad, what is it that these countries actually focus on? If you see in UK, the education system itself, the context is very different. You know, the focus is on problem solving, learning contextually, learning a lot of analytical skills, you know, but what is important is that the education system itself is also geared to that. In our country, what happens is that we did bring in CCE, we didn't brought in a lot of changes, but the assessment pattern has not changed with that. Because even if the teachers do a lot of wonderful jobs, say at the school, but what we have seen, even I'm teaching for so many years in teacher education, what happens is that hum bahut acha school mein padha ke jaate hain, humko bahut achi pedagogy sikhate hain, hum unko, but when they go to the school, what they come back to tell us is that, ma'am, we have to follow the CBSE curriculum or the state board and the pattern that is there in the examination. So even if you put in a lot of art, you put in drama, you put in theater, you do a lot of projects, but ultimately it's only question and answers which they have to attempt in the examination. We live in a context, you know, where we get 100% for all our subjects. The CBSE has been given 10 out of 10. We are getting students in Delhi University who are coming to us for admissions who are, if you see the first list, it's 100%. And that's really amazing to see how many students. Do we say that these students are actually very good? Or we need to focus on holistic learning? You know, these are two things we really need to discuss. Because when we come to learning, it's not just getting marks that has to be focused. It has to be holistic learning. Because that is why we see that in our country, there are so many cases where students are so stressed. There is so much of anxiety. There is a places where students actually work for so many years to get admission into certain kinds of colleges. So that they think that is the best thing that can be done to get into an engineering college or to get into a medical college. That is their dream. So that is their aspirations that they aspire for. But what is important is that whether the child is actually holistically developed, whether his intellectual stability is there, they have social skills, they have cognitive skills, they have emotional skills. Because
you may score 100%, but do you have the emotional sustenance? Do you have resilience to stay in that field for long? That is what we see in our country nowadays, that it's about developing skills. And I think the government of India has been doing extremely well with so many new programs which they have launched, with the skill development, Atal Mission, innovation programs, where students are really getting opportunity to develop their own innovations. And we are seeing young entrepreneurs in our country, young people who are actually applying for patent. So that is something, you know, we really need to aspire for as a society, because at one level, we have to focus on the learning outcomes. I know there is a NCERT booklet which has been brought about, and after 2017, the ministry also has taken it up and it has published books and articles on that. But what is important is that the learning outcomes have to finally translate, and they have to raise the level of students in our country. And with that, what I would say is that it's also about important developing skills, because if the child is able to learn what is criticality, what is analytical thinking, what is perspective building, what is vision, what is your different perspectives, I think they will be able to do much better. The countries across the globe, if we see, they focus on these kinds of skills. Because it's also about writing. In the age of technology, where we have all kinds of apps, we have all kinds of programs where you can do everything through calculations, through anything can be done through computers or now through the phone. So students actually do question that, why should I learn these tables? Why should I actually do it? I can do it easily through a phone, through an app. So in times of these, especially, we need to really focus on learning, because learning would really help us go very far, and it would help us become lifelong learners, because these skills which they learn are going to remain with me forever. And that is how the teachers or us as an educationist, we need to focus on these kinds of skills we need to develop. It's more about becoming self-reliant, independent learners, where students feel that they own the responsibility of learning to themselves, rather than thinking that, okay, I have to do this, I have to do that. So the system also has to be in consonance with these kinds of policies, where the onus now is on the students to do better, to do much, aspire to become more entrepreneurs, to do no kinds of innovations, to do more kinds of projects, where they are able to take responsibility for themselves. I think that is one of the initiatives we should take it as teachers, to build to them and aspire that they should become and take all these responsibilities for themselves. Thank you so much, ma'am. It was indeed a pleasure to hear from you. Now, I would like to conclude the session. To sum up, the country still has a long way to go to improve the learning outcomes under the Right to Education Act. With such eminent personalities working towards the goal, India is sure to achieve a lot more in the long run. With this, I, Soumya Rawat, close panel discussion number 3, and I extend my heartiest gratitude to all our esteemed panelists, Dr. Usha Khare, ma'am, Mr. Umesh Kumar Shukla, sir, and Dr. Deepa Idmani, ma'am. Thank you so much. Thank you so much, especially... It was a pleasure. Especially Deepa, ma'am, आपका काफी आपने time निकाला हमारे लिए. Umesh, sir, आपको तो sir हमेशा से सुनने की इच्छा रहती है. और आपने समय निकाला हमारे लिए, खास करके संडे के दिन भी. ये सर बहुत हम आभारी हैं आपके प्रति, और आपका इसी तरह से स्नेह मिलता रहे. और खास करके बनारस से आप जुड़े हैं, तो सर बनारस मेरा अपना दूसरा घर लगता है, तो आपका स्नेह इसी तरह से मिलता रहे हमें. उषा मैम, आपने इतना समय निकाला हमारे लिए, आपका एक दूसरा सत्र भी था, एक दूसरा कार्यक्रम भी था, आपने उसको छोड़कर इसे वरीयता दी, प्रायोरिटी दिया. थैंक यू सो मच मैम. और हम आपको और सुनेंगे, हम
डेली इंटरेक्टिव सेशंस भी करते हैं, हमने अभी तक मोर देन 200 प्लस किए हैं। हम चाहेंगे एक दिन अच्छे से विस्तार से आपके अनुभव को भी हम सुने। और यहाँ पे दो बातें बताना चाहता हूँ कि हमारे इस सेशन के साथ कई सारे दर्शक के रूप में भी वर्ल्ड बैंक के साथ बड़े लंबे टाइम तक काम करते रहे, ऐसे मधु रंजन मैम भी हमारे साथ जुड़ी थी, यूएसएड के साथ काम करते, हमारे साथ इमरान खान जी जो टेक गुरु के नाम से पूरे दुनिया में मशहूर है, प्रधानमंत्री जी ने उनका नाम पहली बार किसी शिक्षक का नाम विदेश की धरती पर लिया, वो भी हमारे साथ काफी देर तक जुड़े हुए थे, मैं उनका भी आभारी हूँ। हमारे साथ राजेंद्र गोयल जी दिल्ली से हैं, वो भी हमारे साथ काफी समय से, ऐसे तमाम लोग जो लोग भी देश के दूर दराज के हिस्सों से, आप सभी का आभार। जागृत